तो हेलो फ्रेंड्स, एआर कंप्यूटर स्टडी में आपका स्वागत है। मैं हूं अमलेश राज। आज मैं सिखाऊंगा अपर रो के बारे में। कल जो था हम लोग होम रो के बारे में सीखे थे, तो चलिए आज अपर रो के बारे में जानेंगे। तो ये है हमारा अपर रो, और ये है हमारा है होम रो, और ये है हमारा बॉटम रो है। तो आज सीखेंगे अपर रो के बारे में। तो चलिए इधर से स्टार्ट करेंगे, अपर रो से। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट हमारा ये 4 फिंगर्स जो है, इनको यहाँ पे रख लेंगे और होम रो पे रख लेंगे। और यहाँ से सबसे पहले हमारा जो फिंगर्स हैं वो क्यू प्रेस करेंगे, WERT। फिर इधर से POIUY। ऐसे ही लगभग 10 मिनट तक प्रेस्टिक करते रहना है। उसके बाद से क्या होगा कि आपका थोड़ा प्रेस्टिक आ जाएगा। उसके बाद से आप यहाँ से स्पीड में करेंगे, QWERT POIUY। ऐसा ही प्रेस्टिक करके यहाँ पे होम रो पर आपका फिंगर्स आएंगे। हमेशा इसी होम रो पे वापस आएंगे आपके फिंगर्स। आप इधर टाइप कीजिए चाहे इधर टाइप कीजिए, आपका जो फिंगर्स है वो हमेशा होम ही रो पे आएंगे। तो चलिए फिर से टाइप करते हैं, QWERT POIUY। ऐसे ही प्रेस्टिक करिए 10 मिनट तक। इधर से गिनती काउंट भी कर सकते हैं, QWERT POIUY। ऐसे ही प्रेस्टिक करते रहना है। इधर से काउंट करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ऐसे ही प्रेस्टिक करते रहना है। ऐसे आपका जो फिंगर्स हो गया, अभी तो उतना फ़िलहाल में फास्ट काम नहीं करेंगे। धीरे धीरे क्या होगा कि आपका फिंगर्स जो है काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे फर्स्ट यहीं से स्टार्ट करना है, यहीं पे वापस आना है। तो चलिए फिर से टाइप करते हैं, QWERT POIUY। ऐसे ही लगभग 20 मिनट तक आपको प्रेस्टिक करते रहना है। इससे क्या होगा कि हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो हमारे माइंड में फिट हो जाएंगे। तो चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। इधर से क्यू से प्रेस करेंगे, क्यू प्रेस करेंगे, फिर रिटर्न इस पे आएंगे, फिर डब्ल्यू प्रेस करेंगे, फिर एस पे रिटर्न आ जाएंगे, फिर ई प्रेस करेंगे, फिर डी पे आ जाएंगे, फिर आर प्रेस करेंगे, फिर एफ पे आ जाएंगे, फिर टी प्रेस करेंगे, फिर यहीं पे आ जाएंगे, और पी प्रेस करेंगे, फिर वापस आ जाएंगे, ओ प्रेस करेंगे, फिर वापस आएंगे, आई प्रेस करेंगे, फिर वापस आएंगे, यू प्रेस करेंगे, फिर वापस आएंगे। तो ऐसा ही प्रेस्टिक लगभग करते रहिए। और आई होप कि इस वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि अपर रो को कैसे यूज करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।